दिल्ली फायर सर्विस के जवान ब्रांटो गाड़ी एक्सीडेंट करके, और ये कौवा था उसको उतार लिया है स्टेज पेड़ से। पहला 3 नंबर डाउन करिए, 3 नंबर आराम भाई 2 न कर ले, 2 न करा दे जल्दी ना लो। उतार स्पीड से करा ये ना तो इसमें धोखा हो सकता हां धोखा हो गया है। आराम से लिए ब्रेक। वो धरती का माल है। हां ये सब से कुछ ना करना कंडम हो रहा है, कंडम हो गया बेचारा है। ये पता नहीं।